कुकर में डालेंगे थोड़ा सा ऑलिव ऑयल, जिंजर, ब्लैक पेपर, तेज पत्ता, कटी हुई गाजर, बीटरूट, लौकी, टमाटर, कच्ची हल्दी, नमक स्वाद अनुसार। 1 मग पानी डालकर 3 से 4 सीटी आने तक बॉईल करेंगे। फिर हम इसे अच्छे से पीस लेंगे और छानने के बाद कुकर में डालेंगे। फिर से थोड़ी सी काली मिर्च, स्वाद के लिए थोड़ी सी चीनी, नमक कम है तो थोड़ा सा नमक और डालेंगे। 1 गिलास पानी डालकर 3 से 4 मिनट के लिए बॉईल करना है। सब्जियों की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं और उसके बाद रेडी हो जाएगा हमारा ये टेस्टी हेल्दी सूप। अगर आपको सर्दी खांसी है तो ये आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन है। वेट लॉस जर्नी में भी ये सूप बहुत हेल्पफुल है। अब आप भी इस तरह से ये सूप बना सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग।